हम अभी नए कंटेंट क्रिएटर हैं, इसलिए हो सकता है लोग हमें अभी ज्यादा सपोर्ट ना करें, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं कि हमारे सपने छोटे हैं। हमारे हौसले बड़े हैं और इरादे मजबूत हैं। हम दिन रात मेहनत करेंगे, खुद को बेहतर बनाएंगे और एक दिन अपनी पहचान जरूर बनाएंगे। बस आपसे इतनी सी गुजारिश है कि हमें फॉलो और लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाते रहें। हमारा दिल कभी मत तोड़िए। आपका साथ ही हमारी सबसे बड़ी ताकत है।